अगर आप कहीं से मार्केट से कॉपी लेते हैं नोटबुक लिखने का, तो वो अभी हमारे पास भी अवेलेबल है। जैसे तो बताते हैं सभी जगह से सस्ता, अगर आप शिवहर से कोई भी इलाके से हैं, शिवहर जिला के कोई भी इलाके से, तो आपको सबसे सस्ता हमारे यहाँ से प्रोवाइड किया जाएगा। अब जैसे देख लीजिए 5 वाला में केजी में भी आपको उपलब्ध है, जो कि पेज भी बेटर मिलेगा। ये 3 in 1 में भी है, जैसे तीनों सब्जेक्ट में, जो कि मार्केट से सबसे सस्ता आपको मिलेगा। एक बार आप नीचे दिए गए नंबर पर बात कर सकते हैं, आपको मतलब डिलीवरी कर दिया जाएगा, आपको घर तक पहुँचाया जाएगा। केजी में लीजिए, पीस रुपये जैसे आप लीजिए। और ये है 10 रुपये, जो कि और 1 केजी में आपको बता दें कि 11 पीस चढ़ता है, 11 पीस यानी कि 1 केजी में, तो आप समझ सकते हो। और केजी के हिसाब से हमारे यहाँ बिल्कुल कम रेट में मिलता है। और एक ये हो गया, ये भी 20 वाला है, जो कि सभी अन्य कॉपी में देखिएगा तो आपको 72 पेज मिलेगा, जबकि इसमें 85 पेज है। तो आप एक बार सेवा का मौका दीजिए और एक बार कॉपी खरीद कर देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। विशेष ध्यान रहे कि ज़्यादा से ज़्यादा थोक में हमारे यहाँ मिलता है। तो नीचे दिए गए नंबर पर एक बार आप संपर्क करके विशेष जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं।